आप जानते हैं टेरर बर्ड एक ऐसी बर्ड जिसका नाम सुन के अमेरिका वालों की आज भी रूह कांप उठती है और बड़े बड़े जानवर तो इस पंजी को देखकर ही भाग जाते थे। दरअसल ये बर्ड एक ऐसी बर्ड थी जो भेड़िए जैसे छोटे मोटे जानवरों को तो एक बार में ही निगल लेती थी और शेर, चीता जैसे सभी जानवर तो इसे देखकर ही भाग जाते थे, क्योंकि ये बर्ड जंगल के सभी जानवरों को अपना शिकार बना लेती थी। इसकी रफ्तार 60 किलोमीटर प्रति घंटा थी। ये बर्ड ब्राजील और नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती थी और इसके पंजे इतने बड़े होते थे कि ये बर्ड एक बार में ही हम जैसे 2 से 3 लोगों को मौत के घाट उतार सकती थी। साथ ही में इसके पास इसका मेन हथियार इसका पंजा था, जिसकी एक एक खाने से सामने वाला खत्म। और अच्छी बात तो ये है कि अब ये बर्ड इस दुनिया से विलुप्त हो चुकी है। ऐसे और रोचक तथ्य के लिए अनुराग ऑल इन वन को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।